लो बजट में चाहिए प्रो लेवल की ऑडियो तो ये माइक जरूर चेक करो। ये है बोया M1 Tradeco लैवलियर माइक। छोटा दिखने में लेकिन आवाज में कमाल का। ओमी डायरेक्शनल है, मतलब हर डायरेक्शन से साउंड पिकअप करता है। स्मार्टफोन, DSLR, कैमकॉर्डर, लैपटॉप, जहां चाहो वहां लगाओ। 3.5mm जैक के साथ आता है, प्लस 6.3mm अडेप्टर भी मिलता है। फोम विंडस्क्रीन और बिल्ट इन नॉइज रिडक्शन, यानी बैकग्राउंड नॉइज कम, आवाज सुपर क्लियर। ब्लॉगिंग कर रहे हो, इंटरव्यू ले रहे हो या ऑनलाइन क्लास, हर जगह परफॉर्म करता है। बोया M1 कम कीमत में प्रो लेवल ऑडियो, बिगिनर्स और प्रोज दोनों के लिए परफेक्ट। बाय लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अभी चेकआउट करो और अपने कंटेंट को नेक्स्ट लेवल पे ले जाओ।